Namaste. Today I will take you to the ancient capital of Vijayanagara Kingdom, Hampi, UNESCO World Heritage Site. So be with me to enjoy the rich heritage of India. In this video, I will describe how to take a solo weekend trip to Hampi on a shoestring budget. I touched ground at Bengaluru Airport at 11 a.m. on Saturday. I only had the 2 days weekend at my disposal. When contacted the cabs, they were charging 7,000 and above for a one-way trip to Hampi, so it was costly. I searched in internet and found that no sleeper buses are available at daytime, so I boarded in airport shuttle bus to Majestic, which cost me 245 rupees. From Majestic to Hospet, the ticket cost for this KSTDC sitting non-AC bus was 400. Our bumpy ride on the hot wheels started at 1 p.m. The bus stopped at all the possible places, but it was a thoroughly enjoyable ride. Look at the beautiful sunset at the backdrop of windmill on hills. After 8.5 hour bus journey, I reached at Hospet bus stand. As no hotel was booked, so I searched for a hotel nearby the bus stand and found this 24/7 comfort sign lot. Let's have a room tour. Non-AC double bedded room cost me 750 rupees. Highly recommending this hotel. I booked a car for whole day at rupees 2500 from humpitrip.com. Mr. Ranganath was my chauffeur for the day. At 6 a.m. in the morning, along with the sunrise, we started for Hampi, which is 12 km away from Hospet. I bought a rupees 100 guidebook from this man. Lord Virupaksha is the main deity of this temple. Rath Yatra kis month mein hota hai? The temple has two towers, Vishtappaya Tower and Raya Tower. Have a look at the sunrise at Manmatha Tirtha inside the compound. Here is God's palanquin. Now we went inside the Salu Mantapa to see the shadow of inverted image of Lord Virupaksha's tower. This happens due to the pinhole camera effect. The temple architecture was designed in such a way that the inverted shadow of the Raja Gopuram falls more than 300 feet away on the wall of the Salu Mantapa at the other end of the Virupaksha temple. It proves the great scientific knowledge of our ancient Indian people. वो ये आया देखो फिश स्नेक बोलते हैं ना फूड डालने से मछली आ जाएगी बहुत थोड़ा नीचे चलिए आप से Then I went to Tungabhadra Ghat at the backside of the temple. I touched the holy water of Tungabhadra River. On the opposite side of this river was the Hippi Island, which was abolished by Karnataka government a few months ago. Still, you will see many foreigners here. Kya milega dede? We had a hearty breakfast of hot idli, sambar, chutney,
chili fritters sitting at the river bank. We met one temple Swamiji also. We were waiting for Lakshmi, the temple elephant, to come out for taking a bath at the river. Generally, she comes out at 8 a.m. in the morning, but today she came out at 8:45. On her way, she blessed me. It was a truly amazing experience. The elephant went to the river bank and there she sprinkled water on the devotees as a blessing. Now let me introduce you to the guide Virupaksha, whom we met in front of the temple. Now we'll see Hampi through my eyes and Virupaksha's narrative. Enjoy. Namaste, my name is Virupaksha in Hampi. My proper is Hampi. My father is working in temple. I working in guide in Hampi. So tell us about this Hampi temple. This is a Virupaksha temple. Now it's going is a Virupaksha temple. This is the main temple. You seeing this temple? Yes. This is shadow is coming. This is new temple. Yes. हर इंडिया में घूमे, किधर भी हिंदू संप्रदाय प्रकार से शिव जी का मंदिर है तो उसका आगे बुल रहता है ना, इधर विरूपाक्ष मंदिर में डिफरेंट एक बुल है। हर इंडिया में कुछ घूमिए, वन बॉडी वन हेडेड बुल दिखेगा। इधर विरूपाक्ष टेम्पल में आए तो वन बॉडी थ्री हेडेड बुल दिखेगा। किधर बोला तो इधर ही है। इधर देखे देखे तो वन बॉडी थ्री हेडेड नंदी है। हर इंडिया में किधर भी घूमे ऐसे तरफ नंदी नहीं मिलता है। कैसे तरफ नंदी मिलता है बोला तो ऐसे तरफ नंदी मिलता है। वन बॉडी वन हेडेड नंदी, ये बोला तो हम्पी में विशेष नंदी है। इसके लिए ब्रह्मा विष्णु महेश्वर पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, इसके लिए विरूपाक्ष को हर दिन में त्रिकाला पूजा होगा। सुबह 6 o'clock अंटिल 12:30 अंटिल 6 o'clock, इसके लिए इसको त्रिकाला ज्ञान नंदी बोलता है। हम किधर भी जाने वक्त में हिंदू संप्रदाय प्रकार से टेम्पल निर्माण किया तो उसका आगे ने हैंडवॉश के लिए रहता ना मैडम। पहले बोले तो 15th century में तुंगभद्रा रिवर कैनल सिस्टम, हाथ धो के अंदर जाता था, अभी तो बंद कर दिया। छोटा बच्चा लोग क्रॉस नहीं कर सकता है ना मैडम, इसके लिए बंद कर दिया। अभी तो हाथ धोता बोला तो उधर धो सकते हैं। अभी तो इसी तरफ एक काली मंडप दिख रहा है ना, वो बोला तो 100 pillar मंडप बोलता है, इसके लिए सभा मंडप है। मतलब कोई भी राजा लोग आता ना, मतलब 15th century या 13th century में कुछ का भी राजा लोग आता था ना, उसके बैठ के चर्चा करने के लिए बनाया है। अभी तो इसी तरफ एक मंडप दिख रहा है ना, वो बोला तो लास्ट दिसंबर में इधर पाला पूजा बोल के एक उत्सव हुआ होगा, वो टाइम पर शिव पार्वती मूर्ति लेके के उसमें एंगेजमेंट करता है। शिव पार्वती का एंगेजमेंट हॉल है। हम्पी फला पूजा फेस्टिवल हेल्ड इन द मंथ ऑफ दिसंबर। अभी तो ऊपर देखिए दिख रहा है ना, इसके लिए अर्बन पेंटिंग होता है, ट्री वगैरह तरह सभी पेस्ट करके लगा दिया। अभी तो इधर फर्स्ट लाइन पे देखिए तो एक लोग को पालकी में उठा के जा रहा है, वो बोलो तो इधर बैक साइड में विद्यारायण स्वामी है, वो स्वामी का पालकी महोत्सव है। अभी तो सेकेंड लाइन पे देखिए महाभारत में युद्ध चलता है ना, वो लाइन सभी दे दिया। पहले देखिए युद्ध को चल रहा है, सेंटर में देखिए युद्ध चल रहा है, लास्ट एंड पे देखिए पाइप विटे हो रहा है, मतलब जोर से चल रहा है। अभी तो थर्ड टाइम से देखिए मैडम, अभी तो अर्जुन मालूम है ना मशयंत्र में फिर को मारता ना, ऊपर देखे उधर दृष्टि इधर देख सकते हैं। वो होने के बाद सेंटर में देखिए द्रौपदी का स्वयंवर चल रहा है, वो होने के बाद लास्ट एंड पे देखिए अर्जुन फिर को मार दिया, मतलब मशयंत्र दृश्य कम्प्लीट हो गया है। उसका आगे फोर्थ टाइम पे देखिए मैडम विष्णु का दशावतार है, मतलब 10 avatars मच्छा कूर्मा वर्णा वामन कंती कृष्णा राम फर्स्ट 10 avatars। अभी तो उसका क्या है, शिव मेडिटेशन को रुकता है, वो टाइम पे मनमता आके लोटस फ्लेवर लेके डिस्टर्ब करता है, वो लोटस फ्लेवर लेके डिस्टर्ब कर रहा है, वो
वो होने के बाद शिव थ्री आई ओपन करके त्रिकाल समारोह मतलब एक युद्ध हो जाएगा ना, उसका स्टैचू इधर देख सकते हैं, फोटो मतलब पेंटिंग किया है उसका। आगे देखिए आठ दिख से आता है ना मैडम, दिशा मतलब ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ आता ना, आठ दिशा से एक एक भगवान लेके स्थापना कर दिया है मैडम, उसका थोड़ा आ गया थे। उसका एक बड़ा लाइन दिख रहे हैं मैडम, आने वक्त में शिव पार्वती का एंगेजमेंट हाल बोला ना, वो टाइम पे कैसा फेस्टिवल चलता बोल के दिखाने के लिए इधर पेंटिंग है, बड़ा वाला दिख रहे हैं मैडम। ब्रह्मा विष्णु महेश्वर किधर देख सकते हैं बोला तो काशी में देख सकते हैं, काशी के लिए उत्तर काशी बोला तो हम्पी के लिए दक्षिण काशी बोलता है। इधर विथ वाइफ का पास रूफ पेंटिंग है, इधर आ जाए लास्ट पे देखिए ब्रह्मा एंड सरस्वती है, सेंटर में देखिए शिवा एंड पार्वती, लास्ट एंड पे देखिए विष्णु फिर लक्ष्मी। अभी तो अंदर है ना स्वयं बोलूंगे है, कोई भी आके नहीं बिठा है, वो ही जल से ऊपर आया मतलब त्रेता रामायण काल से वो बोलिंग इधर ये राम लक्ष्मण आके इधर पूजा लेके गया बोलता है। विजयनगर किंगडम बोलो तो हम्पी नहीं है, किष्किंधा से विजयनगर स्टार्ट हुआ है। इधर देखिए सुल्तान हुआ कि थोड़ा बोला इधर तक आके डाली किया है, सभी छोड़ दिया था अंदर जाता था विष्णु, इधर आके वराहा अवतार लेके क्रॉस कर दिया। मुस्लिम लोगों को पिक क्रॉस के लिए तो अपशकुन बोलता है ना, इसीलिए अंदर गर्भगुड़ी बताए वो रिटर्न गया। मैडम विरूपक्ष का बाजार का फोटो है, हम्पी मेन बाजार, मेन बाजार है। अभी तो पहले का बोला तो गोल्ड डायमंड वगैरह सेल करता था ना, किसका पास भी फोटो नहीं रहता था, वो ही पेंटिंग करके दिखाया है। इधर देखिए इधर से लास्ट एक बोल है उधर तक मार्केटिंग एरिया मतलब 90 फीट है, कोई भी हम्पी को आते ही बुक ले लिया इजी हो जाएगा पढ़ने के लिए हम्पी बारे में रहता था। सुल्तान लोग दाढ़ी में सभी तोड़ दिया है, अभी तो काली मंडप है उसके लिए बनाया है, अभी सनसेट पॉइंट है, शाम को जाए तो सनसेट इजी से देख सकते हैं। तो यहाँ पूरा बाजार बैठता था सोना चांदी अभी क्यों नहीं बेचता, अभी तो ज्यादा चांदा वगैरह नहीं चल करता ना मैडम, अभी तो ज्यादा कास्ट हो गया उसका। बुल है बोला ना बड़ा वाला, हाँ। बुल इधर है उसके लिए इधर बसवाना बोलता है। एक शिला नंदी की पत्थर का मोनोलिथिक स्टैचू, ओके मोनोलिथिक स्टैचू ऑफ नंदी, एक शिला नंदी। इधर से देखिए विरूपाक्ष सीधा दिख रहा है, हाँ। वो मैप वो वीडियो में दिखाया है ना तुमको, वो पेंटिंग किया था ना, इधर से देख सकते हैं मार्केटिंग एरिया, ये पूरा हम्पी बाजार, पूरा हम्पी बाजार। तुम लोग थोड़ा किन बोट हम लोग के लिए वेट कर रहे हैं। आपका नाम क्या हुआ? कृष्णा। कृष्णा इधर एक टेंपल दिख रहे ना मैडम, हाँ हाँ ये कोदंडा रामा टेंपल, रामा लक्ष्मण सुग्रीव, सो ऊपर एक टेंपल दिख रहे ना, सो एंत्रोदरा मंकी टेंपल। अच्छा, सो ये तुंगभद्रा रिवर वॉस्पे डैम बैक वाटर कृष्णा नदी आंध्र को जाता, सो अगस्त टाइम का बारिश का टाइम का पानी छोड़ दो तुंगभद्रा रिवर, उधर मंडप दिख रहे ना उतना लेवल पानी आ जाएगा बरसात से, सो ये प्लेस का कन्नड़ में चक्र तीर्थ बोलता है, तो ये साइड में पानी आकर ये साइड में जाता ना मिडल में बड़ा वाला भौर्य हो जाएगा, सो वो फोर्स के ऐसा नेचुरली पत्थर कट हो जाएगा,
उधर दिख रहे ना, दिख रहे ना नेचुरली पत्थर कट हो जाएंगे। उधर एक टेम्पल दिख रहे ना, सो मेडिटेशन टेम्पल, सो वो टाइम का राजा लोग का टाइम का, सो उधर ही सो साधु लोग उधर ही बैठ कर सो मेडिटेशन करेगा। ये साइड में सनराइज होता है ना, अपोजिट मेडिटेशन टेम्पल। थैंक यू। चलिए इधर से आए हम वेस्ट बंगाल। यही फर्स्ट टाइम हम्पी? फर्स्ट टाइम हम्पी, बहुत अच्छा लगा। तुंगभद्रा रिवर में कोडाकल राइड, वंस इन अ लाइफ टाइम एक्सपीरियंस। अगर हम्पी में आते हैं तो ये राइड का आनंद जरूर लीजिए। कोदंडरम एंत्रो तारक हनुमान, मतलब स्टार आता ना मैडम, उसका अंदर हनुमान। अभी तो इधर से स्टार्ट होके लास्ट एंड उधर मंडप दिख रहे ना, उधर तक मार्केटिंग एरिया, गोल्ड डायमंड वगैरह सेल करने के लिए मार्केटिंग एरिया। इसके लिए बाजार के लिए बोलते हैं सूढ़े बाजार। सो दिस वाज ऑल फॉर पार्ट वन। इन पार्ट टू हम्पी ट्रिप आई एम गोइंग टू कवर उग्र नरसिम्हा, वरवी लिंग, हजरारामा टेम्पल, कृष्णा टेम्पल, विठला टेम्पल, स्टोन चैरियट, म्यूजिकल पिलर्स, लोटस महल, वॉच टावर, एलिफेंट स्टेबल, गार्ड्स बैरक, अंडरग्राउंड टेम्पल एंड मेनी मोर टेम्पल अलोंग विथ तुंगभद्रा डैम। सो स्टे ट्यून्ड।